विधायक महोदय, अभी 6 महीने पहले ही आप इस रोड का उद्घाटन किए थे और अब देखिए बस गड्ढे ही नजर आ रहे हैं। सारा पैसा घपला घोटाला में स्वाहा कर दिएगा। अरे नहीं रे बुड़बक, ये तो गरीबों को रोजगार देने की हमार नई स्कीम बा। वो कैसे नेताजी? देखो भाई, जितनी जल्दी रोड टूटेगा उतनी ही जल्दी रोड को रिपेयर करने के लिए टेंडर निकलेगा और उतनी ही जल्दी गरीबों को रोजगार भी मिल जाएगा। इतना निर्दयी थोड़े न है हम जो गरीबों का पेट काट के मजबूत रोड बना दें। समझे क्या बंदर भैया? समझ गए विधायक जी कि रोड की हालत कभी नहीं सुधरने वाली।